नारियों पर नारी का सम्मान करो, नारी का सम्मान करो, सम्मान करो, सम्मान करो। हाल ही में अलीपुरद्वार के डीएम के पत्नी को फेसबुक ग्रुप में एक युवक के द्वारा अभद्र कमेंट किया गया था, जिससे नाराज होकर डीएम के द्वारा फलकाटा पहुंच उस युवक को मारा पीटा था। डीएम के द्वारा मारने पीटने का वीडियो सोशल मीडिया में काफी वायरल हो गया था। इस घटना के बाद जहां प्रशासन की ओर से अलीपुरद्वार के डीएम के खिलाफ कार्रवाई करने की विचार प्रशासन कर रहे हैं, वहीं आज अलीपुरद्वार जिला से सैकड़ों के तादाद में लोग आज अलीपुरद्वार के डोर्स करना के पास पहुंच डीएम के समर्थन में प्रदर्शन कर रहे हैं। आज इस जगह पहुंचे लोगों किसी भी कीमत में डीएम को यहां से ना जाए ये मांग कर रहे हैं। প্রথম যে ডিএম সাহেব সে আমাদের বন্ধ বাগানের কথা এত ভালোভাবে আমাদের কাছের লোক হয়ে সে ভেবেছে, আমাদের বন্ধ বাগানের যা পরিস্থিতি মানুষের খাওয়া জোটে না, সেখানে সে রেশন কিভাবে রেশনটা আমরা সঠিক পাবো সেইভাবে তিনি দেখেছে, তাই আমরা এই ডিএম সাহেবকে যেতে দিতে চাই না। অনেক ডিএম সাহেব আসছে কিন্তু এতটা ভাবনা এক গরিবদের জন্য সে প্রথম দেখিয়েছে। ডিএম সাহেব আমাদের ভগবানের মতো, তাই ডিএম সাহেব যাক আমরা কোনোদিনও চাবো না, আর যদি ডিএম সাহেব যায় সামনে ইলেকশন আমরা ভোট অবশ্যই বয়কট করবো। কি নাম আপনার? আমার বন্দনা শাহ সরকার। আমরা ডিমডিমা চা বাগান থেকে এসেছি। এমনি আপনাদের আপনাদের আপনারা কি মনে করছেন গোটা বিষয়টাকে কিভাবে দেখছেন, যেটা নিয়ে ডিএম সাহেবকে আজকে ছুটিতে পাঠানো হয়েছে 10 দিনে? আমি একটা মহিলা, আমিও কারো বাড়ি বউ, আমি কোনোদিন চাবো না আরেকটা মহিলার নামে এইভাবে খারাপ কথা হোক। নিশ্চয়ই সেরকম কোনো কথা বলেছে তাই তার স্বামী হয়ে সে প্রতিবাদ করেছে, অবশ্যই করবে। আমার স্বামী, আমি একটা সাধারণ ঘরের বউ, তাও তো আমার স্বামীকে একটা বাজে কিছু কেউ বলুক সে প্রতিবাদ করবে না? অবশ্যই প্রতিবাদ করা উচিত, আমি তার সাথে। ডিএম ডিএম সাহেব হিসাবে না, একটা মানুষ, একটা পুরুষ হিসেবে তিনি তার স্বামী, স্বামী যে তার চির সাথ দিয়েছে এটাই তার বড় একটা দায়িত্ব সে পালন করেছে। প্রতিটা স্বামীকে এরকম যখন তার বউয়ের নামে কিছু বলবে তার সাথে এইভাবে দাঁড়িয়ে থাকা উচিত, শুধু ডিএম সাহেব হিসাবে না একটা মানুষ হিসাবে। ছেলেটা করেছে সে তো একজন শিক্ষক, না শিক্ষক হয়ে এরকম কাজ করেছে সেটা শিক্ষক, সে তো আমাদের গুরু, সবাইকে শেখাবে পথ, দেখাবে সঠিক পথ, সে একটা এরকম কিভাবে বলতে পারে? এক তো বাজে কথা নিশ্চয়ই সে বলেছে, নয় এত দূর কিভাবে ব্যাপারটা আসে। আচ্ছা, আপনারা ডিএম সাহেবের বিষয়টা নিয়ে ভোট বয়কটের কথাও বলছেন, কিন্তু এই মুহূর্তে আজকে দাঁড়িয়ে আপনাদের আর কি আর কি প্রতিবাদ আছে, কি করবেন আপনারা আজকে, কি ভাবছেন? আমরা এখানে থাকবো, আমরা এখানে থাকবো। একটু আগে একজন আসছিল সিভিল ড্রেসে, কোন পুলিশ অফিসার বলল, জানি না আমরা সে কোন পুলিশ অফিসার, সে বলল 10 মিনিটের মধ্যে যদি আমরা না সরি আমাদের উপর লাঠিচার্জ হবে। হোক, আমরা তো এমনিও বন্ধ বাগানে মরেই আছি, আধ বড় তো হয়েই আছি, এক বেলা খাওয়া জুটলে আরেক বেলা জুটে না। বন্ধ বাগান নিয়ে এত সরকার, এত নেতা, আমি অত নাম ঠাম জানি না, তারা তো কেউ আমাদের কথা ভাবেনি। প্রথম ডিএম সাহেব যে আমাদের বাগানে গিয়ে আমাদের গরিবদের এই সমস্যা দেখেছে যে আমরা রেশন পাচ্ছি না, কত রেশন কম পাচ্ছি, রেশনের চাল আটা খেয়ে আমরা বেঁচে থাকি, সেটাও মানুষ মেরে নিচ্ছে, কেন হবে এটা? ডিএম সাহেব আর ম্যাডাম আমাদের জন্য অনেক করেছে, ওরা আমাদের কাছে ভগবান, তাই আমরা চাবো না, সে চলে যাক, দরকার পড়লে এখানে আমরা মরে যাবো, আপনারা এটা যা করবেন করেন। আমার বন্দনা শাহ সরকার, আমি ডিমডিমা। আমরা এই বিষয় পর আয়ে হ্যাঁ, ডিএম স্যার ইতনে বড়িয়ে হ্যাঁ, जो कि पहली बार चाय बागान में डीएम सर का मतलब विजिट हो रहा था, तो जो राज्य सरकार हम लोग को कुछ देता है, जो सीधे हम लोग के डीएम मतलब राज्य सरकार जो द्वारा दिया जाता है, डीएम सीधे हम लोग के पास पहुंचाता है, तो हम लोग चाहते, और आज से पहले कभी डीएम का नाम भी नहीं सुने थे, और इतना अच्छा डीएम कभी नहीं मिलेगा हम लोगों को, हम लोग चाहते हैं कि डीएम सर यहीं रहेंगे, और शायद राजनीतिक साजिश के कारण फंसाया जा रहा हो, और वो गलत क्या किया, जाके 4-5 थप्पड़ लगाया, तो इसमें गलत क्या है? वो एक डीएम के साथ साथ एक पति है किसी का, एक बच्चे का बाप है, किसी का बेटा है, अगर मान लीजिए कोई किसी के पत्नी के साथ छेड़छाड़ करता है, भाई बहन के साथ छेड़छाड़ करता है, तो क्या करेगा वो? वो तो मारेगा ही ना, क्योंकि मतलब वो उस वक्त वो आईएएस नहीं रहता, वो डीएम नहीं रहते उस वक्त, उस वक्त वो एक पति रहते हैं, तो किसी का बीवी को अगर डीएम का बीवी अगर सुरक्षित नहीं रही तो हम लोग का क्या, हम लोग का मतलब हम लोग चाय बागान वाले या फिर लोकल वाले क्या सुरक्षित रहे हम लोग, क्योंकि वो डीएम की बीवी डिस्ट्रिक्ट की फर्स्ट लेडी है, उस हिसाब से डीएम की बीवी को सुरक्षित रखना ही चाहिए, और वो अपना परिवार के लिए किसी के ऊपर हाथ उठाता है, वो मतलब चलिए मान लीजिए वो डीएम हो
लेकिन वो किसी का पति है। हम लोग यही चाहते हैं कि डीएम सर के लिए हम लोग कुछ भी करेंगे। यहाँ पर आए डीएम सर ना जाए, हम लोग ममता दीदी को चिट्ठी लिखने वाले हैं कि कृपया उन्हें यहाँ रहने दें, क्योंकि उनके जैसा डीएम और अलीपुरद्वार जिला में कभी नहीं मिलेगा। और यहाँ पर हम लोग इतने कोई किसी को नहीं बुलाया है, हम लोग सब अपने मर्जी से आए हैं। हम लोग राष्ट्रीय झंडा के नीचे, हम लोग तिरंगा झंडा के नीचे रहते हैं। हम लोग कोई राजनीतिक दल से नहीं है। शायद लगेगा किसी को कि हम लोग कोई राजनीतिक दल से नहीं है, लेकिन हम लोग कोई राजनीतिक दल से नहीं है, कोई किसी को नहीं बुलाया है। तो यही हम लोग आज देखते हैं क्या होता है। हम लोग लेटर लिखेंगे और देखते हैं। और जी राहुल जी, धन्यवाद। पूरा नाम क्या है जी? राहुल झा। कहाँ से है जी? बंगावाड़ी चाय बागान, अठियावाड़ी टी एस्टेट। सबसे पहले हम लोग का जो डीएम सर है, जो भी हो रहा है अन्याय हो रहा है, डीएम सर एक औरत का ऊपर ऐसा हुआ तो कोई भी ऐसा आवाज़ उठा सकता है, जैसा कि कोई भाई बहन के लिए कर सकता है, कोई पति अपना पत्नी के लिए कर सकता है। डीएम सर जो भी किया बहुत ही अच्छा किया और ऐसा ही करना चाहिए। ऐसा करने से हम लोग का जो नारी मोर्चा का जो इज्जत है, इज्जत बच जाएगा। ऐसा आज जो मुजरिम है, मुजरिम छूट जाने से क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप बढ़ जाएगा। बढ़ने से क्या बात हो जाएगा कि लेडीज को मने चल रास्ता में चलने से भी डर हो जाएगा। इसीलिए हम लोग का और जो भी हो रहा है, डीएम सर का जो वाइफ के साथ ऐसा हो रहा है तो अच्छा ही भी हुआ। डीएम सर जो भी किया बहुत ही अच्छा किया, इसीलिए हम लोग डीएम सर को यहीं पे रखना चाहते हैं। और डीएम सर को यहाँ से रखने नहीं देगा तो हम लोग कोई आदमी वोट नहीं देंगे, घर में रहेंगे। का नाम? जोगिता उरम। कहाँ से आए? कालचीनी। क्या करेंगे आज आप लोग? हम लोग का नारा लगाएंगे, जो भी हो जाएगा नारा लगाएंगे। डीएम सर हम लोग को लगेगा ही लगेगा।